तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं 25 वाट पीडी अडेप्टर की। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस अडेप्टर की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो दोस्तों कभी कभी क्या होता है, सैमसंग के जो मोबाइल आ रहे हैं उनके साथ चार्जर का अडेप्टर नहीं आता है। तो दोस्तों ओनली डाटा केबल आती है और अडेप्टर नहीं आता है। तो दोस्तों आप इस 25 वाट के अडेप्टर को ले सकते हैं। यह काफ़ी अच्छा अडेप्टर है और इसकी फास्ट चार्जिंग है। तो दोस्तों अगर आपको भी चाहिए तो आप इस अडेप्टर को ले सकते हैं। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये देखिए, ये रहा हमारा अडेप्टर। टाइप सी की पिन लगाने का है इसमें। तो दोस्तों मार्केट में ये आपको आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल के संग भी ये अडेप्टर नहीं आया तो आप इस अडेप्टर को लेकर यूज कर सकते हैं। काफ़ी फास्ट चार्जिंग होती है इसकी। तो दोस्तों कमेंट में बताएं कि ये अडेप्टर आपको कैसा लगा और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें यार।